हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल कुक विद आरती। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कफ एंड कोल्ड के लिए कैंडी कैसे हम घर पे बना सकते हैं। तो उसके लिए ये सारी सामग्री मैंने ली है और ये कितना कितना लेनी है सामग्री, कितना कितना डालना है, वो सब मैं आपको साथ साथ बताती जाऊँगी। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ शुगर की जगह मिश्री ली है क्योंकि मिश्री में शुगर से कम कैलोरीज होती है और जो लोग कैलोरी कॉन्शियस हैं वो भी इसे आसानी से ले सकते हैं घर पे बना के। तो सबसे पहले मैंने 1 कप मिश्री ली है। मिश्री में 250 कैलोरीज होती हैं और शुगर में होती हैं 386। तो मिश्री ली है और मैंने उसमें डाला है आधा कप पानी और इसे अच्छे से मिलाएंगे। और जब एक उबाल आ जाए तो अब हम इसमें डालेंगे तुलसी। मैंने इसमें डाली है तुलसी, पीस कर डाली थी। काली मिर्च और ये मैंने डाली है दालचीनी आधा चम्मच। काली मिर्च भी मैंने आधा चम्मच ही इसमें डाली थी। और ये मैं डाल रही हूँ अदरक का रस 1 चम्मच। ये है नींबू, ये भी मैंने 1 से 2 चम्मच नींबू इसमें डाले हैं, नींबू का रस। और इसे अच्छे से गड़काना है। और ये मैंने 6 से 7 लौंग लिए थे, उनको भी पीस कर मैंने इसमें डाल दिया और इसे अच्छे से मिला लेंगे। और गैस को थोड़ा सिम करके जब ये उबल जाए तो इसमें 1 बड़ा चम्मच शहद हम डाल देंगे। इससे शहद का बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। और जो शहद है वो हमारे मुंह में जो बैक्टीरिया होते हैं, सर्दी खांसी जुकाम को पैदा करने वाले, उनको ये कम करता है। और फ्रेंड्स, ये मैं डाल रही हूँ यहाँ पेपरमिंट ऑयल। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालें वरना मत डालें। ये गले की जलन को जो है कम करता है और पूरा आपको जो आप बाज़ार से विक्स लेते हो उस तरह की कैंडीज़ का जो है वो आपको फ्लेवर इसमें देगा। ये गले की जलन को जो है कम करेगा। और जिंजर ड्रॉप गले की दर्द को, इन्फेक्शन को कम करता है। लेमन ड्रॉप जो मैंने इसमें डाला है वो सामान्य सर्दी, मुंह की इन्फेक्शन, गले की दर्द सभी को वो कम करता है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा जो सिरप है वो तैयार हो गया। और अब हम इसको मोल्ड में डाल लेंगे और इसको ठंडा होने देंगे, आधा घंटे के लिए रख देंगे। आप चाहें तो आप इसे प्लेट के ऊपर भी ऐसे बना सकते हैं। प्लेट के ऊपर मैंने डाला था पहले शुगर पाउडर और इसके ऊपर चम्मच के साथ इस तरह से आप डाल के इसे भी जमने के लिए रख सकते हो। फ्रेंड्स, मेरी शुगर जो है कैंडी बन के तैयार हो गई है विक्स की। इस तरह से आप इसे डीमोल्ड कर लीजिए। तो ये कैंडी शुगर के लिए तैयार है। आप बाहर से कैंडी मंगवानी बंद कीजिए और घर पर ही अपने लिए बना के इकट्ठे से इसे रख लीजिए। और इसके ऊपर थोड़ी सी शुगर, मिश्री जो है मैंने पाउडर जो था वो इसके ऊपर डाल दिया है ताकि ये आपस में जुड़े नहीं। तो इस तरह से ये कैंडी बन के। सो फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियोज़ अच्छी लगी हो तो इन्हें लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।